नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल डॉक्टर प्रदीप नेगी में। और मैं हूं आपके साथ डॉक्टर प्रदीप नेगी। दोस्तों, नए साल के साथ साथ सर्दियों के सीज़न का भी आगमन हो चुका है और ये जो दिसंबर, जनवरी, फरवरी जो 3 महीने हैं बहुत ही ज़्यादा ठंडे होते हैं। ज़्यादातर दिल्ली और दिल्ली आसपास इलाकों में बहुत ज़्यादा ठंडी इस समय पड़ने लग गई है। और ऐसे में सर्दी, जुकाम, खांसी, ठंडी लगना, ठंडी हवा लग जाना, गले में खराश, नाक बहना, आँखों में जलन, हल्का हल्का बुखार, वायरल फीवर होना जैसी समस्याओं का सामना भी हमें कभी ना कभी करना पड़ता है। ठंड से बचाव ही इसका एकमात्र उपाय है। सर्दियों में हम कफ, कोल्ड और कोराइजा से कैसे बचें, उसके क्या क्या उपाय हैं, क्या क्या हमें सावधानियां बरतनी चाहिए और वो कौन कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिसके सेवन से हम ठंड से बचाव कर सकते हैं और सर्दी, खांसी, कोराइजा से हम निजात पा सकते हैं। तो आज ये मेरी वीडियो इसी के ऊपर है कि हम सर्दी से कैसे बचें और इसके कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सर्दी का सीजन स्टार्ट हो चुका है और बड़ों के साथ साथ बच्चों को सबसे ज़्यादा इसमें परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उन्हें अक्सर बार बार जुकाम लगता है, खांसी लगती है, वायरल फीवर भी हो जाता है। तो बच्चों को बहुत जल्दी हमें इससे बचाव करने की आवश्यकता है। तो ये मेरा वीडियो आज इसी के ऊपर है कि हम क्या ऐसे उपाय करें कि हम बच्चों को साथ साथ बड़ों को भी और बड़ों के साथ साथ हम बूढ़ों को भी इन सर्दी से बचा सके। तो आज मैं इस वीडियो में कुछ ऐसी सावधानियां पहले आपको बताऊंगा कि आपको सर्दी से बचाव के लिए सबसे पहले क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो सबसे पहला जो आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप अपने आप को गर्म रखें। चाहे आप गर्म कपड़े पहने, शॉल लें, ऊनी कपड़े ज़्यादा पहने, स्वेटर ज़रूर पहने और अंदर से हो सके तो इनर का भी आप उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि हम सर्दियों से जो सबसे पहला बचाव है वो गर्म रखने का ही है कि अपने आप को, अपने शरीर को आप पहले गर्म रखें। साथ ही अगर आप बाहर जाते हैं तो बाहर बहुत ठंडी हवा चलने के कारण हमें सर्दी लग जाती है अक्सर, चाहे हमने जितने कपड़े पहने। तो सबसे पहला उपाय ठंडी हवा से बचने के लिए कि आप अपने कान और गले को मफलर और टोपी से ज़रूर ढकें। तो पहली सावधानी हमें ये बरतनी है कि हम बिना गर्म कपड़ों के बाहर ना निकलें। अगर हम किसी वाहन चलाते हैं, मोटरसाइकिल चलाते हैं, तो अपने हाथों में दस्ताने ज़रूर पहन के रखिए, मुंह को पूरा कवर रखिए, अपने कानों को ढक के रखिए, गले को पूरा ढक के रखिए या मफलर से आप उसको ढक सकते हैं, क्योंकि ठंडी हवा जो होती है वो हमारे गले और कान के थ्रू ही शरीर में प्रवेश करती है। तो ये कुछ सावधानियाँ हैं। सेकंड जो है, आपको अपने आप को गर्म रखना है तो सुबह सुबह उठ के आप 2 गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पीजिए। चाहे आप गुनगुना पानी पीजिए या काढ़ा बना के पीजिए, गर्म चाय पीजिए, कोई ना कोई गर्म तरल पदार्थ आपको पीना है। सुबह सुबह गुनगुना पानी पीने का एक तो फ़ायदा ये होता है कि वो आपके शरीर को बहुत गर्म रखती है। दूसरा, आपके जो अगर आपको सर्दियों में पाचन क्रिया सही से नहीं हो पा रही है उसको वो ठीक करती है, कॉन्स्टिपेशन को ठीक करती है, क्योंकि हमारे लार के अंदर जो भी बैक्टीरिया होते हैं वो उसको पेट के थ्रू साफ कर देते हैं। तो गुनगुना पानी चाहे तुलसी के साथ लो आप, चाहे भी अगर आप काढ़ा बना के पी रहे तो तुलसी ज़रूर आप यूज़ करें उसमें, क्योंकि तुलसी जो होती है वो एंटीबैक्टीरियल होती है और इस समय वायरल के इन्फेक्शन जो आपके गले में सोर थ्रोट हो जाता है उससे बचाव करती है। साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि सर्दियों में हम अक्सर ठंडे पानी की वजह से हाथ, मुंह, पैर ये साफ नहीं करते, बहुत ही ठंडे पानी, कम पानी का हम यूज़ करते हैं। तो मेरे आपसे अनुरोध है कि आप अपने आप को हाइजीन ज़रूर रखिए। अपने हाथों को, पैरों को चाहे गुनगुने पानी से हो, गर्म पानी से हो, लेकिन अच्छे से साबुन से धोएं। साथ ही बच्चों को भी हाथ धोने के लिए प्रेरित करें आफ्टर खाने के बाद या शौच के बाद, क्योंकि ये जो सीज़न होता है बहुत ज़्यादा वायरल का इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। स्टोमक इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि बैक्टीरिया हमारे हाथों के थ्रू पेट में पहुंच जाता है, जिसकी वजह से हमें वायरल फीवर, बैक्टीरियल फीवर और कॉन्स्टिपेशन, लूज मोशन ये सब चीज़ें हमें सर्दियों में देखने को मिलती है। तो जितना भी हो सके अपने आप को पहले हाइजीन रखें, सैनिटाइज करें, क्योंकि कोरोना का वेरिएंट भी बहुत ज़्यादा फैल रहा है। इस वजह से मास्क प्रॉपरली लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर करें। तो पर्सनल हाइजीनिक तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
अब बात करते हैं, अगर आपको ठंड लग गई है तो हम कौन कौन सी ऐसी होम्योपैथी मेडिसिन है जिसके इस्तेमाल से हम सर्दी जुकाम और खांसी से बच सकते हैं। तो सबसे पहली इम्पॉर्टेंट जो है मेडिसिन वो है एकोनाइट नेपेलस 30 आप यूज़ कर सकते हैं। SPL चाहे स्वाबे की कोई भी, आप जर्मन की भी ले सकते हैं। एकोनाइट ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सर्दियों के लिए, विंटर सीजन के लिए। अगर आपको ठंडी हवा बाहर जाने पे लग गई है, बाइक चलाते हुए लग गई है, किसी भी तरह की कोई, अगर आपको ठंड लगने से जुकाम बुखार या ठंड लग गई है, बहुत ज़्यादा गले में खराश हो गई है, तो एकोनाइट है जो बेस्ट मेडिसिन है हमारे में होम्योपैथी में ठंड से बचाव के लिए। इसकी भी आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। जब तक आपको सिम्टम्स आपके रहते हैं तब तक आप ले सकते हैं। उसके बाद आप दिन में 2 बार कर सकते हैं और 15 दिन तक आप ये ट्रीटमेंट कंटिन्यू रखें। ये आपकी जो ठंड है उससे बचाव करता है। खराश अगर आपको है, खांसी अगर आपको, सूखी खांसी बहुत ज़्यादा हो गई है ठंड लगने से, उसको भी ठीक करता है एकोनाइट। और साथ में फीवर अगर आपको आ चुका है, नाक ज़्यादा बह रही है, तो उससे भी ज़्यादा ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करती है। दूसरी मेडिसिन है एलियम सीपा। अगर आपको नाक बहना, आंखों से पानी आना ठंड की वजह से लग गया है, बहुत ज़्यादा खांसी आती है, चेस्ट में पेन होता है, तो उस समय आप एलियम सीपा 30 ले सकते हैं दिन में 2 बार। ये भी आप कंटिन्यू करिए 1 हफ्ते तक। इसके यूज़ से भी आप देखेंगे कि आपके सिम्टम्स बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है एलियम सीपा। तीसरी हमारी जो मेडिसिन है वो है आर्सेनिक एल्बम। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सर्दी जुकाम बुखार के लिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है, रात में बेचैनी ज़्यादा रहती है, रेस्टलेस हो जाते हो, बहुत ज़्यादा डर लगता है कि आपको इन्फेक्शन ना हो गया हो किसी बीमारी का, तो आर्सेनिक एल्बम 30 जो है आप दिन में 2-3 बार ले सकते हैं। शुरुआत में आप 3 बार लीजिए, 2-2 बूंद दिन में 3 बार, कंटिन्यू रखिए 1 हफ्ते तक और आप देखेंगे कि आप सर्दी से बहुत जल्दी निजात पा सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन है, अगर आपको खांसी ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा कफ आपको बनता जा रहा है, चेस्ट में पेन ज़्यादा हो रहा है, तो उसके, और आपका कफ छटक नहीं रहा है, मतलब बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो उसके लिए एंटिम टार्ट 30 आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है कफ पेशेंट्स के लिए। मैं अक्सर अपने पेशेंट को यही देता हूँ जब उनका कफ अलग अटक जाता है गले में या चेस्ट में, उनका कंजेशन बहुत ज़्यादा होता है, तो एंटिम टार्ट 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सर्दियों से बचाव के लिए और कफ में ज़्यादा यूज़ की जाती है। तो आप इसकी भी 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तीसरी, अगर आपको कॉन्स्टिपेशन के साथ साथ ड्राई कफ ज़्यादा है, बॉडी पेन ज़्यादा है, तो आप ब्रायनिया 30 ले सकते हैं दिन में 2 बार, 2-3 बार आप यूज़ कर सकते हैं। कब्जियत को भी ये ठीक करती है। साथ में अगर आपको बॉडी पेन बहुत ज़्यादा है, ठंड लगने से आपके जॉइंट में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो आप ब्रायनिया 30 ले सकते हैं। आपको साथ साथ हेडेक भी बहुत ज़्यादा होता हो तो ब्रायनिया 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है इस समय खांसी के लिए। साथ ही कुछ बायोकेमिक मैं बताता हूँ आपको। बायोकेमिक एक 5 आती है SPL की, आप इसकी 4-4 गोली दिन में 3 बार ले सकते हैं। ये भी बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है अगर आपको कोल्ड कोराइजा हो रखा है सर्दी से। साथ ही ये तो थी जानकारी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में कि हम कौन कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन सर्दियों में यूज़ कर सकते हैं ताकि बच्चे हमारे सर्दियों से बचाव हो सके उनका। साथ ही साथ बूढ़ों और बड़ों के लिए भी इफेक्टिव है। साथ ही साथ अब सर्दियों में आपको गुड़ जरूर लेना है दूध के साथ, वो भी बहुत इफेक्ट करता है रेस्पिरेटरी सिस्टम में। अगर कोई भी इन्फेक्शन है उसे क्लियर करता है। कोई भी अगर आपका फॉरेन पार्टिकल है तो गुड़ जो है एक तरह से ये पूरा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको क्लियर करता है। तो गुड़ में जो होता है वो फास्फोरस आर्सेनिक बहुत मात्रा में पाया जाता है, इसलिए आपको ये गुड़ जरूर खाना चाहिए। साथ ही मैं आपको फास्फोरस 30 भी सजेस्ट करूंगा क्योंकि फास्फोरस भी रेस्पिरेटरी में अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी है तो उसमें भी बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। उन पर्सन के लिए जो बहुत जल्दी, जिनको ठंडी पकड़ लेती है, बहुत जल्दी ठंड लग जाती है, चाहे वो जितने भी कपड़े पहने, बहुत चिली पेशेंट होते हैं वो, तो उनके लिए फास्फोरस बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सर्दियों से बचाव के लिए। तो आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा फास्फोरस 30 को। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो सर्दियों के ऊपर। सर्दियों में हम क्या क्या बचाव करें और कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन से आप सर्दी से बचाव कर सकते हैं।
तो ये आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर, लाइक और ज़रूर कमेंट कीजिएगा। साथ ही अगर मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। और आपसे अगली मुलाकात मेरी अगली वीडियो के थ्रू होगी। तब तक के लिए नमस्कार।